किसान पिग फार्म सोलाना पर आपका स्वागत है। ये बच्चे 15 दिन के हो गए हैं। एक मादा ये डिलीवरी हुई है। ये भी 15 दिन के बच्चे हैं। इसके साथ में एक मादा ये है। इसके भी ये भी 13-14 दिन के हो गए हैं। 13 बच्चा लेके आएगी। तीन बच्चे हैं, बाकी को दूध से हटा दिया है। इन 3 बच्चों को भी 2-4 दिन में हटा देंगे। ये बच्चे कर लगा है दूध से। ये मादा है। इनकी छुट्टी है पानी पीने के लिए। ऐसे पानी आता है।